हेलो फ्रेंड्स, अगर आपने अभी तक मेरा चैनल टेक्निकल किंग सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से कर दीजिए, क्योंकि आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ एक बहुत ही ज़बरदस्त ऐप। इस ऐप से आप किसी भी वीडियो पर एडिटिंग कर सकते हैं और बेस्ट साउंड इफ़ेक्ट लगा सकते हैं। किसी भी वीडियो पर साउंड इफ़ेक्ट लगा सकते हैं। आज मैं आपको बताऊंगा इसे प्ले स्टोर से कैसे डाउनलोड करें और इस ऐप का क्या नाम है। तो बढ़ते हैं प्ले स्टोर की ओर। यहाँ पर आपको सर्च मारना है काइन मास्टर। मैं आपको इंस्टॉल करके नहीं दिखाने वाला हूँ, क्योंकि मैंने पहले इंस्टॉल कर रखा है। तो आपको अगर मेरी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, सब्सक्राइब एंड कमेंट ज़रूर करना। यह बहुत ही अच्छा ऐप है दोस्तों, इसको इंस्टॉल कर लेना। मैंने भी अपने फ़ोन में इंस्टॉल कर रखा है। तो आप देख ही सकते हैं कि इस पर 10 मिलियंस डाउनलोड्स आए हुए हैं। काफ़ी अच्छा ऐप है और 4.4 रेटिंग है। तो अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो सब्सक्राइब ज़रूर करें, लाइक, कमेंट एंड ज़रूर करें। सब्सक्राइब करना ना भूलें।